जब ट्रेन के ऊपर बैठना इलीगल होता है तो ये आदमी ट्रेन के ऊपर बैठकर कहाँ जा रही है? क्या सरकार इनको कुछ नहीं कहती है? वेल, इसके पीछे का रीजन जानकर आपका भी दिमाग खराब हो जाएगा। देखिए, इंडिया की ट्रेन की स्पीड 120 से 180 किलोमीटर प्रति घंटे की होती है। वहीं बांग्लादेश में ट्रेन की स्पीड लगभग 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की होती है। लेकिन जो अभी आप ये ट्रेन देख रहे हो वो 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ रही है, जो कि एक बांग्लादेश की ट्रेन है। और ये आदमी एक फेस्टिवल को सेलिब्रेट करने के लिए बांग्लादेश में जा रहे हैं, इसलिए इस ट्रेन के ऊपर सबसे ज्यादा भीड़ है।